Hey guys, वेलकम बैक माय चैनल राधा मनोज ऑफिशियल व्लॉग। आप सब कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं नीट पिकिंग और हेयर ब्रेडिंग और हेयर बन तीनों का वीडियो लेके आई हूँ। आज मेरे हस्बैंड मेरा नीट पिकिंग भी करेंगे, हेयर ब्रेडिंग भी करेंगे और उसके बाद बन भी बनाएंगे, इसलिए आप लोग पूरा वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए और फुल वॉच करिए और हम लोग को सपोर्ट करिए और वीडियो को पूरा अपना प्यार दीजिए। अगर कोई मिस्टेक हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और आप देखिए, हमारा वीडियो अभी शुरू हो गया है।